में पानी की तलाश करते हुए हाथी का छोटा बच्चा एक पुराने खुले कुएं में गिर गया। उसकी चीखें जंगल में गूंजने लगीं और बाकी हाथी बेचैन होकर कुएं के पास मंडराने लगे। एक किसान ने यह देखा और तुरंत वन विभाग और रेस्क्यू टीम को बुलाया। क्रेन और पट्टों की मदद से घंटों की मशक्कत के बाद बच्चे को सुरक्षित बाहर निकाला गया। फिर भी किसी ने रेस्क्यू टीम के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया,